साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे बेनाड्रिल सिरप। साथियों बेनाड्रिल कफ सिरप जो है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे डिस्क्रिप्शन की बेनाड्रिल कफ सिरप है क्या, साथ ही साथ इसके बेस्ट कंपोजिशन की बात करेंगे, यूजेस बेनिफिट की बात करेंगे, साइड इफेक्ट एंड हाउ टू वर्क बेनाड्रिल कफ सिरप इन द बॉडी, प्रिकॉशन, वार्निंग, डोज, इंस्ट्रक्शन, एमआरपी की बात करेंगे। साथियों बेनाड्रिल कफ सिरप यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कफ, कहने का मतलब है खांसी है उसमें जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। इट रिलीव्स द एलर्जिक सिम्टम्स लाइक रनिंग नोज, कहने का मतलब है नाक बह रही है, स्टफी नोज है और छींक बहुत आती है, आंखों में पानी आ जाता है। जैसे आज के अभी नॉर्थ इंडिया में जो मौसम है बहुत ही ठंड है, ठंड में क्या होता है कि सर्दी जुकाम हो जाता है, गले में इचिंग होने लगती है, कंजेशन हो जाता है, छींक बहुत आती है और सर्दी हो जाती है। तो ऐसे केस में क्या होता है कि बेनाड्रिल कफ सिरप का इस्तेमाल करेंगे तुरंत ठीक हो जाएंगे साथियों। एंड इट आल्सो थिन द म्यूकस इन द नोज, और ये क्या करती है जो नाक में म्यूकस बलगम जमा हो जाता है उसको थिन कर देती है, विंड पाइप में जमा हो जाता है उसको थिन कर देती है, लंग्स में जमा जाता है उसको जो है थिन कर देती है, और उससे क्या होता है मेक इट ईजियर टू कफ आउट, और वो आसानी से बाहर निकल जाता है साथियों बेनाड्रिल कफ सिरप जो है साथियों, ये हमारे पास जो सिरप है ये साथियों जो है मैन्युफैक्चरिंग है जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी इसकी करती है, और 150 ml का सिरप है साथियों, 118 रुपये इसकी एमआरपी है साथियों कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसमें जो है क्या होगा, डाइफिन हाइड्रामाइन 14.08 mg मिला हुआ है साथियों, एंड एमोनियम क्लोराइड 138 mg मिला है, एंड सोडियम साइट्रेट इसमें 57.03% mg मिला है साथियों। तो कहने का मतलब है डाइफिन हाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट इसके अंदर मिला हुआ है साथियों सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगी, किसी भी केमिस्ट की दुकान पे जाएंगे। और बेनाड्रिल कफ सिरप जो है इतना फेमस ब्रांड है कि मिल जाएगा, आप इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं साथियों। यूजेस एंड बेनिफिट की बात करेंगे तो जैसा कि डिस्क्रिप्शन में बताया कि ट्रीटमेंट ऑफ कफ, खांसी में इस्तेमाल करने वाली दवा है, एंड रिलीव्स द सिम्टम्स लाइक वाटरी आइज, आंखों से पानी बह रहा है और छींक बहुत आ रही है, जुकाम हो गई है, रनिंग नोज है, नाक बहुत बह रही है, गले में खराश है, गले में इचिंग है, थ्रोट इरिटेशन है, और तो ऐसे केस में क्या होता है इसका इस्तेमाल करेंगे तुरंत ठीक हो जाएगा। नॉन प्रोडक्टिव कफ है प्रॉब्लम है, नेसल एंड चेस्ट कंजेशन है, छाती बहुत जकड़ी हुई है सर्दी से, फेफड़े में बहुत नमी है और क्या हुआ छींक बहुत आ रही है, जुकाम हो जाता है, तो ऐसे केस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और गले में खराश है, खांसी है, सर्दी है, उसमें इसका बहुत अच्छा उपयोग है। जैसे कि सर्दियों के समय में इसका बहुत अच्छा उपयोग है, अभी जो सर्दी चल रही है उसमें जो है जनवरी का महीना है उसमें बहुत अच्छा इसका रिस्पांस है। खांसी जुकाम किसी को होता है, नजला होता है, इसको इस्तेमाल करेंगे तुरंत ठीक हो जाएंगे साथियों। ये तो यूजेस की बात हो गई। साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो साथियों इसको इस्तेमाल करने से कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट हैं, जैसे किसी मरीज को क्या होता है पेट में दर्द होने लगता है, चक्कर ऐसा लगेगा, पर ऐसा है नहीं, और नींद नहीं आती है, स्लीपलेसनेस प्रॉब्लम हो जाती है, और क्या होता है कि थिकेंड रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट हो जाता है और एलर्जिक रिएक्शन हो जाती है किसी तरह की। तो ऐसे केस के जो है क्षणिक लक्षण है साथियों ये बॉडी में वर्क कैसे करती है, लेकिन इससे पहले हम डोज की बात कर लें साथियों। इसकी डोज की अगर हम बात करेंगे साथियों तो नॉट टू बी यूज्ड फॉर चिल्ड्रन बिलो 2 ईयर, कहने का मतलब है 2 साल से कम का बच्चा है उसमें इसका इस्तेमाल नहीं करना है। साथ ही साथ एडल्ट जो इसका डोज है साथियों उसमें जो है क्या होता है कि 7.5 to 10 ml, कहने का मतलब है सुबह शाम इसको जो है 1.5 चम्मच या 2 चम्मच लेना है एडल्ट में, और बच्चों में जो है क्या होता है 2.5 ml दिन में 2 बार, सुबह और शाम, या ऐसे कह सकते हैं कि घर में जो चम्मच होता है उसका आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम को जो है इसको इस्तेमाल किया जाता है। बहुत से कंडीशन में साथियों क्या होता है डॉक्टर रिकमेंड करते हैं दिन में 3 बार, 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर में और 1 शाम को, तो इसलिए डॉक्टर की सलाह से इसका इस्तेमाल करें साथियों। हाउ टू वर्क बेनाड्रिल कफ सिरप इन द बॉडी, तो साथियों जैसा कि अभी डिस्क्रिप्शन में बताया कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसके अंदर डाइफिनम हाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम साइट्रेट मिला है, और इस सभी का काम है विच रिलीव्स दी कफ,
कहने का मतलब है खांसी को ठीक करती है। और जो साथियों इसमें डाइफिनहाइड्रामाइन इजैन क्या करता है, एंटी एलर्जिक होता है, विच रिलीव द सिम्टम्स लाइक रनिंग नोज। एंटी एलर्जिक है डाइफिनहाइड्रामाइन, वाटरी आइज होती हैं, स्नीजिंग होती है, तो उसको जो है ये रोकता है। अमोनियम क्लोराइड है साथियों, वो क्या है, इज एन एक्सपेक्टोरेंट है एंड विच डिक्रीज द स्टिकनेस ऑफ म्यूकस बलगम, हेल्प्स इट रिमूव फ्रॉम एयरवेज। कहने का मतलब ये चिपकने नहीं देता है और उससे आसानी से कफ निकल जाता है। साथियों सोडियम साइट्रेट जो इसके अंदर मिला है वो एक तरह का म्यूकोलाइट है। ये क्या करता है, थिन करता है म्यूकस को, बलगम को थिन करता है, लूज करता है, और इससे क्या होता है, मेकिंग ईजियर कफ आउट, और आसानी से निकल जाता है। साथियों प्रिकॉशन एंड वार्निंग की बात करेंगे तो प्रेग्नेंट महिलाएं इसका इस्तेमाल ना करें, बच्चों को जो दूध पिलाती हैं माएँ वो इसका इस्तेमाल ना करें, और जो बहुत ही हैवी स्मोकर हैं वो इसका इस्तेमाल ना करें। साथ ही साथ किडनी इम्पायर्ड फंक्शन है, लीवर इम्पायर्ड फंक्शन है, ऐसे केस में इसका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। साथियों इंट्रक्शन की बात करेंगे तो जब भी डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास जाएं, अगर कोई पहले से दवा खा रहे हैं या कोई बीमारी है तो जरूर बताएं, क्योंकि बहुत सी दवाइयों के साथ इसका इंट्रक्शन है, जैसे कि मेटक्लोप्रामाइड। मेटक्लोप्रामाइड कहने का मतलब है पेरीनाइम ब्रांड है, उसके साथ इसका नहीं ले सकते हैं, एल्प्राजोलाम के साथ नहीं ले सकते हैं, आइसोकार्बोक्साजाइड के साथ, किडनी इम्पायर्ड फंक्शन है उसके साथ इसको नहीं ले सकते हैं। साथियों एमआरपी इसकी साथियों 118 रुपये है। 150 ml की 100 ml की भी सिरप आती है, कईयों इसकी जो है पैकिंग अवेलेबल है साथियों, आसानी से मिल जाती है। तो इसी के साथ विराम देंगे साथियों, नमस्कार।